Okay, so today we'll start the next module, that is complex variable. So first we'll discuss about some important concept behind that. Basically in this topic you have to differentiate complex number, complex function. So some basic important thing related to complex number I will tell you. They say suppose that complex number, इसको हम लोग z से लिखते हैं, राइट? एंड दिस इज नथिंग बट x प्लस आई वाई एंड दिस इज कॉल्ड एज अ कार्टेशियन फॉर्म. अनदर वे दैट इज z इक्वल टू r e रेस टू आई थीटा, राइट? वेयर r इज नथिंग बट स्क्वायर रूट ऑफ x का स्क्वायर प्लस y स्क्वायर. बेसिकली इन जनरल दिस इज फॉर्मूला इज द रियल पार्ट स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट स्क्वायर. And theta is nothing but amplitude or argument. This is equal to tan inverse of y by x. In general, that is imaginary part upon real part. But this formula, this is applicable for any complex number. I mean, the complex number lie in first coordinate or second or third or fourth, whatever. But this formula is only applicable for first coordinate. So what will be happen when the complex number lie in second and third quadrant? So first, suppose that z equal to x plus iy. So this can be written as x coordinate, y coordinate. So now plot this x coordinate, y coordinate on xy plane. This is y axis, this is your x axis. So this point is nothing but x comma y. So this distance is x, this distance is y, and this shortest distance is called as r, and this angle is theta. Theta is always measured with plus x axis. प्लस एक्स से मेजर ही करना, ऑलवेज मेजर करना है. थीटा इज ऑलवेज फ्रॉम पॉजिटिव एक्स एक्सिस. ओके, सो सपोज दैट योर कॉम्प्लेक्स नंबर लाई इन सेकेंड क्वारनेट लाइक माइनस एक्स. हियर एक्स इज जीरो, ग्रेटर देन जीरो, वाई इज ग्रेटर देन जीरो, ये कंसिडर करके बता रहा हूँ. सो इफ एक्स प्लस आई वाई, so this can be written as minus x comma minus y. When you plot this coordinate in xy plane, so r will be remains same, but theta will be changed. So this point lie in second quadrant, that is minus x comma y. This is the y distance, this is the x distance, this distance is r. So again r is nothing but root of x square plus y square, but theta measure from here. Because मैंने ऑलरेडी आपको बताया, they always measure from the positive x-axis. So when you measure in anti-clockwise direction, that will be plus theta, and when you measure in clockwise direction, that is minus theta. Both answer is correct. So what is the value of theta from x-axis? So you have to find this value. Suppose that this angle is alpha. So theta, it may be 180 minus alpha, or theta it may be 180 plus alpha. Because अगर आपने इधर से measure किया anti clockwise direction, clockwise direction, तो ठीक pi plus, but ये negative sign के साथ आएगा. And where alpha is nothing but tan inverse of y by x. So this scenario created in this complex number lie in second quadrant. Now let's see in third quadrant, and x equal z equal to minus x minus i y. In coordinate system, this is called as minus x comma minus y. When you plot in xy plane, so that is lie in third coordinate. So this is y, this is x, this distance is r. Suppose that this angle is alpha. So theta is this one, that is theta. Either you can measure from here, this is also theta, but this is minus theta. So there are two answer of theta. According to anti-clockwise direction, answer will be pi plus alpha, and from clockwise direction, answer will be pi minus alpha with negative sign. Both answer is correct, right? And what is alpha? Alpha is nothing but tan inverse y by x. Now let's see in fourth quadrant. So theta ka value change hota hai, but r ka value wahi rahega. R once again real part x square plus y. So next z equal to humne x plus x माइनस आई वाई ले लिया, तो x कॉमा माइनस वाई. सो इसको प्लॉट करेंगे तो इस कोऑर्डिनेट में आएगा.
यहाँ पे पॉइंट आएगा, दैट इज वाई, दिस इज एक्स, सो माइनस एक्स कॉमा वाई, दिस एंगल इज सपोज अल्फा एंड दिस इज आर। सो डायरेक्टली आप देख रहे हो कि अगर इसको मेजर करते हैं, इधर से मेजर करेंगे तो थीटा आएगा, तो थीटा का आंसर हो जाएगा 2 पाई माइनस अल्फा, या फिर थीटा का आंसर हो जाएगा डायरेक्टली माइनस अल्फा, एंड व्हाट इज अल्फा, दैट इज टैन इनवर्स वाई बाई एक्स। सो थीटा कैलकुलेट करने के लिए आपको ये साइन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग उसका आंसर बदलता है। तो यहाँ पे मैंने जो स्टार्ट में फॉर्मूला लिखा था आर का फॉर्मूला, दैट इज रियल पार्ट प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर, दिस इज वैलिड फॉर एनी कॉम्प्लेक्स नंबर व्हेन यू कॉम्प्लेक्स राइट इन द रियल एंड इमेजिनरी पार्ट, बट थीटा इज नॉट वैलिड फॉर एवरीवेयर, आई मीन दिस फॉर्मूला इज नॉट वैलिड फॉर एवरी क्वाड्रेंट, दिस इज ओनली एप्लीकेबल व्हेन थीटा लाई इन फर्स्ट क्वाड्रेंट, बट व्हेन थीटा लाई इन सेकंड एंड थर्ड देन व्हाट विल हैपन, ऑलरेडी आपने देख लिया। तो ये मैंने थोड़ा बेसिक कंसेप्ट बताया आपको कॉम्प्लेक्स के बारे में, और भी कुछ चीजें मैं आपको बेसिक बताऊंगा, फिर हम लोग टॉपिक के अंदर एंट्री मारेंगे। सो वंस अगेन लेट e रेस टू आई थीटा, दिस इज नथिंग बट कॉस थीटा प्लस आई साइन थीटा, राइट। सिमिलरली सपोज दैट अगर आप e रेस टू माइनस आई थीटा लिख रहे हैं, सो दैट इज कॉस थीटा माइनस आई साइन थीटा, अगर आपने दोनों को ऐड किया तो e रेस टू आई थीटा प्लस e रेस टू माइनस आई थीटा, this is equal to 2 cos theta and e raised to minus i theta, sorry i theta e raised to minus i theta, this is equal to 2i sin theta. So ek ek formula milte ja rahe hain, ye do set se ye do set mil gaya, ye sab aapko memorize karna. So this is the formula of cos theta as well as sin theta. Similarly hyperbolic ka formula aata hai yahan par, but usme i nahi hota hai, to e raised to theta plus e raised to minus theta, this is equal to 2 cos hyperbolic of theta and e raised to theta minus e raised to minus i theta, this is equal to 2 sin hyperbolic theta, isme i ka term nahi rehta. So ye ek naya set aapko maine likha, already aapne maths 1 mein padha rahega, abhi in dono ko aap chahiye to relate kar sakte ho. So a relation between trigo and hyperbolic, so kya relation hai yahan pe dekh lete hain. Abhi ek formula wahan se leta hu, let sin 2i sin theta का फॉर्मूला सपोज करो, 2i sin theta is nothing but e raised to i theta and minus e raised to minus i theta. यहां से शुरुआत कर रहे हैं, इसमें हम लोग क्या करेंगे, जहां theta लिखा है वहां पे i theta replace कर रहे हैं, replace every theta equal to i theta on both side, तो क्या changes होगा देखो, 2i sin of i theta e raised to i i theta, because हम लोग theta को i theta से replace कर रहे हैं, I I theta, I into I, that is I square, that is minus theta, minus e raised to plus theta, and this is 2I sin I theta. So hope so कि आपको यहाँ तक समझ में आ रहा है. Any doubt? अभी ये जो term लिखा है this one, ये hyperbolic के formula से match होगा, but थोड़ा सा interchange हुआ है, e raised to plus theta पहले है and minus theta बाद में है. तो यहाँ पे हम लोग एक माइनस कॉमन लेके माइनस और ई रेस टू थीटा ई रेस टू माइनस थीटा लिख सकते हैं, तो आगे जाके ये बन जाएगा दैट इज साइन हाइपरबोलिक थीटा, एंड आई स्क्वायर को हम लोग माइनस वन लिखते हैं, तो माइनस की जगह पे हम लोग अगले स्टेप में आई स्क्वायर लिख देते हैं, सो दैट कि आई स्क्वायर इधर से कैंसिल हो जाए, तो 2i साइन आई थीटा, ये वाला आई और ये आई कट गया, तो फाइनली दिस इज ऑल्सो 2 बिकॉज दिस इज नथिंग बट 2, 2 से 2 भी कट गया, तो फाइनली आप देख रहे हैं कि साइन ऑफ आई थीटा दिस इज इक्वल टू आई साइन हाइपरबोलिक थीटा. तो सिमिलरली बाकी का भी मैं लिख देता हूँ, इसी तरीके से आप बाकी प्रूव कर सकते हैं. तो कॉस ऑफ आई थीटा, इसमें आई बाहर नहीं निकलता है, सीधा सीधा कॉस हाइपरबोलिक थीटा होता है, तो ये दो फॉर्मूला है, बाकी इसी के बेसिस पे आप टैन कॉट बाकी सबके फॉर्मूले भी लिख सकते. सो यहाँ पे मैंने आपको कुछ बेसिक कॉम्प्लेक्स नंबर बताया, जो ऑलरेडी आपने 12th स्टैंडर्ड एज वेल एज फर्स्ट सेमेस्टर में भी पढ़ा रहेगा. ओके, सो दीज आर द बेसिक फंडामेंटल फॉर द कॉम्प्लेक्स नंबर, ये सब चीजें आगे डिस्कस होंगी. सो बेसिकली इस चैप्टर में करना क्या है, वहां से स्टार्ट करता हूँ. सो नाउ योर चैप्टर इज स्टार्ट, कॉम्प्लेक्स वेरिएबल, यहां से टॉपिक हमने स्टार्ट किया.
इसमें क्या क्या चीजें हम लोग को डिस्कस करना है। सबसे पहले तो कॉम्प्लेक्स वेरिएबल मीन्स कि सपोज दैट एक फंक्शन है एफ ऑफ जेड, दिस इज इक्वल टू यू प्लस आई वी, वेयर एफ ऑफ जेड इज अ कॉम्प्लेक्स फंक्शन एंड यू इज रियल पार्ट ऑफ कॉम्प्लेक्स फंक्शन एफ ऑफ जेड एंड वी इज इमेजिनरी पार्ट ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर फंक्शन ऑफ जेड। तो इसी फंक्शन के ऊपर हम लोग को ऑपरेशन करना है। तो ये जो फंक्शन दिया है एफ ऑफ जेड, ये फंक्शन कोई भी फंक्शन होता है तो हम लोग जैसे 12th स्टैंडर्ड में चेक किए थे कि वो फंक्शन कंटिन्यूअस है, डिफरेंशिएबल है, पहले तो वो डिफाइंड है कि नहीं है, ये सारी चीज़ों को हम लोग को यहाँ पे चेक करना है एंड और भी बहुत सारे इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फाइंड आउट। तो फर्स्ट लेवल में हमको ये पता लगाना है कि ये जो फंक्शन मैंने यहाँ पे लिखा है जो कि कॉम्प्लेक्स फंक्शन, जनरली हम लोग y इक्वल टू एफ ऑफ एक्स लिखते हैं और चेक करते हैं कि ये डिफाइंड है कि नहीं, ये कंटिन्यूअस है या नहीं, या डिफरेंशिएबल है या नहीं। ये तीन चीज़ें हम लोग रियल फंक्शन के बारे में बात करते हैं, बट दिस इज कॉल्ड एज अ कॉम्प्लेक्स फंक्शन। कॉम्प्लेक्स फंक्शन, दिस फंक्शन इज रियल और नॉट, दिस इज डिफाइंड और नॉट, सॉरी दिस फंक्शन इज डिफाइंड और नॉट, और कंटिन्यूअस और नॉट एंड डिफरेंशिएबल और नॉट, ये हम लोग को पता लगाना है। सो हाउ टू चेक दिस फंक्शन इज डिफाइंड और कंटिन्यूअस और डिफरेंशिएबल, सो उसके लिए हम लोग को यहाँ पे कुछ सेट ऑफ रूल्स डिस्कस करने हैं। सो सबसे पहले हम लोग को ये रूल पढ़ना है, दैट इज कॉल्ड एज कॉची रेमान इक्वेशन। ये इसी इक्वेशन के बेसिस पे हम लोग ये पता करेंगे कि गिवन जो फंक्शन है दैट इज डिफरेंशिएबल और नॉट। सेकेंड हम लोग को पता करना है, पहले डिस्कस करना है दैट इज लैपलास इक्वेशन, लैपलास इक्वेशन एंड फिर थर्ड लेवल पे हम लोग को डिस्कस करेंगे चेक वेदर एफ ऑफ जेड इज डिफरेंशिएबल और कंटिन्यूअस और डिफाइंड, तो दैट इज कॉल्ड एज एनालिटिक। एक वर्ड में हम लोग उसको बोलेंगे एनालिटिक। एनालिटिक मतलब डिफाइंड, फंक्शन इज डिफाइंड, दैट इज कंटिन्यूअस एंड डिफरेंशिएबल, ये तीनों टर्म को मिला के एक टर्म में हम लोग बोलते हैं एनालिटिक। तो अगर फंक्शन एनालिटिक है दैट मीन्स कि वो फंक्शन डिफाइंड भी है, फंक्शन कंटिन्यूअस भी है एंड फंक्शन डिफरेंशिएबल भी है। सो ये पता करने के लिए हम लोग को कॉची रेमान इक्वेशन का यूज करना पड़ेगा, तो बाद में देखते हैं। नाउ फोर्थ, पहले मैं ये सिलेबस लिख रहा हूँ, दिस इज योर सिलेबस कि इसमें क्या क्या पढ़ना है। नाउ चेक वेदर आइदर यू फंक्शन, जैसे कि मैंने आपको बताया यू और वी दिस आर द रियल पार्ट एंड इमेजिनरी पार्ट रिस्पेक्टिवली ऑफ द एफ ऑफ जेड, सो यू और वी कोई एक एट अ टाइम इज हार्मोनिक। तो आपको ये पता करना है कि वो हार्मोनिक है या नहीं है, आइदर यू हार्मोनिक है या वी हार्मोनिक है या दोनों हार्मोनिक है। इसके लिए हम लोग लैपलास इक्वेशन यूज करते हैं, वो मैं आपको इस टॉपिक के अंदर सिखाऊंगा। नेक्स्ट यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मोस्टली एग्जाम में आता है कि आपको क्वेश्चन में जो गिवन रहेगा वो एक ही पार्ट गिवन रहेगा। जैसे कि मैंने आपको स्टार्ट में लिख के दिया कि एफ ऑफ जेड के अंदर एक रियल पार्ट भी है और एक इमेजिनरी पार्ट भी है। अगर आपके पास सिर्फ रियल पार्ट है तो आप एफ ऑफ जेड कैसे फाइंड आउट करोगे? तो आपके पास सपोज दैट गिवन में u का फंक्शन गिवन है और आपको फाइंड आउट करना है f ऑफ z, सो हाउ टू फाइंड। सेकंड लेवल इज कि सपोज दैट एग्जाम में सिर्फ v का एक्सप्रेशन गिवन है, देन हाउ टू फाइंड f ऑफ z। थर्ड इज सपोज दैट u और v सेपरेट ना देके मिक्स करके दे दिया है, देन हाउ टू फाइंड f ऑफ z। एंड नेक्स्ट लेवल इज सपोज दैट u माइनस v इक्वल टू समथिंग फंक्शन इज गिवन एंड देन हाउ टू फाइंड f ऑफ z, या फिर इन जनरल ऐसा लिख सकते हैं कि अल्फा यू प्लस बीटा वी मिक्स करके दिया है, ये क्वेश्चन में एक्सप्रेशन गिवन है, देन व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एफ ऑफ जेड। सो ये टोटल 5 पॉसिबिलिटी है इस क्वेश्चन में। बेसिकली आपको एफ ऑफ जेड कैलकुलेट करना है, फाइंड एनालिटिक फंक्शन एंड गिवन डेटा में एट ए टाइम कोई एक ही रहेगा, इधर यू गिवन होगा या फिर वी गिवन होगा या फिर यू प्लस वी या फिर यू माइनस वी या फिर अल्फा यू प्लस बीटा, आउट ऑफ 5 में से कोई एक एक्सप्रेशन गिवन रहेगा और आपको एफ ऑफ जेड कैलकुलेट करना है। तो ये कैसे कैलकुलेट करना है ये भी हम लोग को इस टॉपिक में डिस्कस करना है। नेक्स्ट फाइंड ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्ट्री। फाइंड ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्ट्री आप कोई भी एक फंक्शन दिया है दैट इज एक्स कॉमा वाई के टर्म में एंड दिस इज नथिंग बट अल्फा, तो फाइंड द
ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्ट्री। सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्ट्री, हम लोग जब ये टॉपिक आएगा तभी डिस्कस करेंगे, अभी तो जस्ट मैं एक रफ आइडिया। तो ये टोटल 6 टॉपिक सब टॉपिक है इसके अंदर जो हम लोग वन बाय वन डिस्कस करना है, और ये सब कुछ रिलेटेड है कॉम्प्लेक्स फंक्शन जिसमें एक रियल पार्ट होता है और एक इमेजिनरी पार्ट। कभी कभी क्वेश्चन जेड के टर्म में दिया रहता है, तो हाउ टू कन्वर्ट रियल एंड इमेजिनरी पार्ट, वो भी हम लोग पहले डिस्कस कर लेते हैं और फिर टॉपिक स्टार्ट करते हैं। राइट, तो यहाँ पे टॉपिक स्टार्ट करने से पहले हाउ टू फाइंड रियल पार्ट दैट इज यू बोल सकते हैं एंड इमेजिनरी पार्ट दैट इज वी बोल सकते हैं ऑफ एफ ऑफ जेड। एफ ऑफ जेड क्वेश्चन में गिवन है, तो उसका रियल और इमेजिनरी कैसे कैलकुलेट करें। सो देर आर टू टेक्निक कैलकुलेट करने के लिए, आपको क्या करना है, पुट जहाँ पे जेड लिखा है वहां पे आपको एक्स प्लस आई वाई पुट करना है, या फिर कन्वीनियंट के हिसाब से कभी कभी जेड की जगह पे आर ई रेस टू आई थीटा पुट करना। तो क्या पुट करना है वो हम लोग ऐसा डिफरेंट डिफरेंट टाइप का न्यूमेरिकल लेके डिस्कस करते हैं। वैसे देखा जाए तो आपको कितने टाइप के न्यूमेरिकल ऑपरेट करना है, एक तो जैसा कि आपने लिएट पढ़ा रहेगा, लिएट करके मतलब अगर आपका फंक्शन लॉग में लिखा है तो उसका रियल इमेजिनरी कैसे कैलकुलेट करेंगे, इनवर्स ट्रिगो लिखा है तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, अलजेब्राइक लिखा है तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, दिस इज ट्रिगो लिखा है तो कैसे लिखेंगे, और एक्सपोनेंशियल लिखा है तो इनमें से वन बाय वन एक एक करके मैं स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले मैं एक्सपोनेंशियल लास्ट से ही स्टार्ट करता हूँ। सपोज आपका फंक्शन एफ ऑफ जेड इक्वल टू ई रेस टू जेड लिखे एंड यू टारगेटेड फाइंड यू एंड वी, दिस इज योर क्वेश्चन, यानी कि रियल पार्ट एज वेल एज इमेजिनरी पार्ट। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करोगे आप जेड की जगह पे एक्स प्लस, तो जैसे आप जेड की जगह एक्स प्लस आई वाई पुट करेंगे ये ऐसा नजर आ जाएगा। ओके, फिर इसको आप लॉ ऑफ इंडाइजेस से सेपरेट कर सकते हैं, सो दैट विल बी राइट लाइक दैट, दिस इज ई रेस टू एक्स एंड ई टू द पावर आई वाई। एंड अभी अभी मैंने बेसिक फार्मूला में बताया कि ई रेस टू आई थीटा कैन बी रिटन एज कॉस थीटा प्लस आई साइन थीटा। सो फाइनली आप इसको तो कुछ नहीं कर सकते बिकॉज इसमें आई नहीं है, बट दैट कैन बी रिटन एज कॉस आई प्लस आई साइन वाई। Now multiply by e raised to x throughout the bracket. So then we will get e raised to x cos y and plus I into e raised to x sin y. So this part is nothing but a real part and this is nothing but imaginary part. So isko hum log yahan pe this is u equal to e raised to x cos y and v equal to e raised to x sin y. So is tarah se u aur v mil gaya. Aur ek question dekhte hain. मतलब ऐसे करके टोटल 5 डिफरेंट क्वेश्चन डिस्कस करना है। ट्रिगो पे आ जाते हैं, सपोज आपका जो फंक्शन है वो साइन जेड लिख या फिर कॉस जेड भी लिख सकते हैं, बट साइन जेड का बताया तो कॉस जेड का भी आप वैसे ही कर लेंगे और यू और वी आपको कैलकुलेट कर। सो वंस अगेन आप जहाँ जेड लिखा है वहाँ पे एक्स प्लस आई वाई पुट कर लेंगे। सो फाइनली ये फंक्शन कुछ इस तरीके से दिखेगा जैसे कि साइन ऑफ एक्स प्लस आई वाई। ओके, ये आप लोगों को समझ रहे हैं ना कैसे रियल इमेजिनरी कैलकुलेट कर रहे हैं, इसमें कहीं कोई डाउट? यस सर। तो चलो अभी साइन जेड का निकालते हैं। तो यहाँ पे हम लोगों ने साइन जेड की जगह एक्स प्लस आई वाई पुट किया, फिर साइन ए साइन बी का फॉर्मूला यूज करेंगे तो साइन ऑफ ए प्लस बी इज नथिंग बट साइन ए कॉस बी प्लस कॉस ए साइन बी, दिस इज द फॉर्मूला। एंड अभी अभी मैंने प्रूव करके दिया कि साइन एक्स को एज इट इज रहेगा, कॉस ऑफ आई थीटा, कॉस ऑफ आई थीटा यहाँ पे मैंने आपको लिख के दिया है, इसलिए मैंने बेसिक में पहले ही प्रूफ करके दिखाया, वापस एक बार दिखा देता हूँ। हाँ, दिस ये इंपॉर्टेंट रिलेशन, साइन ऑफ आई थीटा इज नथिंग बट आई साइन हाइपरबोलिक थीटा एंड कॉस ऑफ आई थीटा इज जस्ट कॉस हाइपरबोलिक थीटा। तो ये दो फॉर्मूला यहाँ पे यूज करेंगे, कॉस के अंदर जो आई है वो अगले स्टेप में मतलब नहीं रहता है एंड कॉस थीटा आता है मेमोराइज करने का टेक्निक, एंड साइन ऑफ आई थीटा में यू बोल सकते हो कि आई बाहर निकल जाता है और साइन हाइपरबोलिक। तो ये मेमोराइज करना है आपको कैसे भी करके, एंड मैंने प्रूफ भी करके दिया। सो यहाँ पे हम लोग कॉस ऑफ आई थीटा को लिख सकते हैं कॉस हाइपरबोलिक वाई एंड कॉस ऑफ एक्स एंड दिस इज साइन ऑफ आई वाई, दिस इज नथिंग बट आई साइन हाइपरबोलिक। सो दिस पार्ट इज द रियल पार्ट बिकॉज इसमें आई नहीं है एंड दिस पार्ट इज द इमेजिनरी पार्ट जिसमें आपका आई है। मतलब इसको चाहिए तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं साइन एक्स कॉस हाइपरबोलिक वाई प्लस आई कॉस एक्स इंटू साइन हाइपरबोलिक। दिस इज वी, दिस इज यू,
u is nothing but sine x cos hyperbolic y. This is, this part is the u part, and v part is nothing but cos x and sine hyperbolic y. So इस तरीके से आपने ये अगला त्रिकोण से रिलेटेड एक न्यूमेरिकल सॉल्व किया, जिसमें हाउ टू कैलकुलेट रियल पार्ट एंड इमेजिनरी पार्ट आपने देखा. थर्ड एग्जांपल लेते हैं. टोटल मैंने बताया कि टोटल 5 टाइप के फंक्शंस होते हैं, तो उसमें रियल और इमेजिनरी कैसे कैलकुलेट करें. मैं लास्ट से सिखा रहा था, उसमें मैंने सबसे पहले आपको एक्सपोनेंशियल का बताया, फिर उसके बाद ट्रिगो का एक फार्मूला दिखाया, एंड अभी हम लोग आते हैं अलजेब्रिक का ले लेते हैं. सो सपोज f ऑफ z इक्वल टू 1 अपॉन z लिख, तो इसमें आप x प्लस आई वाई पुट करेंगे, फिर बाद में इसको सिंप्लीफाई करने के पर्पज से इसके कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई कर लेंगे, दैट इज x माइनस आई वाई. तो नेक्स्ट स्टेप में ये हो जाएगा x माइनस वाई डिवाइड बाई एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर. यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि a प्लस आई बी एंड a माइनस आई बी इज नथिंग बट a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, बट a प्लस बी और a माइनस बी दिस इज a स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर. दोनों फॉर्मूले में डिफरेंस आपको क्लियर होना चाहिए. यहाँ पे आप स्प्लिट करके देखोगे तो रियल पार्ट में x अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर आ जाएगा, एंड इमेजिनरी पार्ट में माइनस वाई अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर आ जाएगा. सो फाइनली वी विल गेट द रियल पार्ट दैट इज x अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, एंड इमेजिनरी पार्ट दैट इज माइनस वाई अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस. दीज आर द बेसिक फंडामेंटल जो आपको आगे टॉपिक स्टार्ट करूंगा तो लगेगा. नेक्स्ट एक क्वेश्चन लेते हैं. अभी मैंने थर्ड ले लिया अलजेब्रिक से रिलेटेड. नाउ फोर्थ वन, एफ ऑफ जेड इक्वल टू इनवर्स ट्रिगो का आप मोस्टली नहीं पूछता है एग्जाम में, तो फिर उसके बारे में हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे. सीधा हमने लॉग जेड ले लिया. इसमें आप जेड की जगह पे एक्स प्लस आई वाई नहीं पुट करके आर ई रेस टू आई थीटा पुट करेंगे. तो फर्स्ट टाइम आपके सामने लॉग के सामने देख लिया कि आपने r e raise to i theta पुट कर रहे हैं, तो r e raise to i theta पुट कर रहे हैं. ऐसा क्यों कर रहे हैं वो भी आपको बता देता हूँ. अगर आपने log of x plus i y लिख दिया तो log m plus n इसका कोई आइडेंटिटी नहीं होता है, इसका कोई फॉर्मूला नहीं होता है. लेकिन अगर आपके पास log m into n है, then you can write log of m plus log n. तो सिंप्लीफाई करने के लिए आपको मल्टीप्लीकेशन होना चाहिए, इसलिए मैंने मल्टीप्लीकेशन इसके अंदर है तो मैंने मल्टीप्लीकेशन वाला पुट किया. तो ये हो जाएगा log m प्लस लॉग एन, एन इज नथिंग बट आई थीटा. एंड और भी यहाँ पे एक प्रॉपर्टी है कि एम रेस्ट एन इज नथिंग बट लॉग एन, एन एन लॉग एम. इसके अकॉर्डिंग आप इसको लिख सकते हैं लॉग आर, और ये हो जाएगा आई थीटा एन लॉग ई. एंड ऑलरेडी यू नो अबाउट दैट कि लॉग ई इज ऑलवेज वन. सो इस तरीके से आपको यहाँ पे रियल पार्ट इज नथिंग बट लॉग आर एंड दैट इज आई थीटा. तो वट इज यू दैट इज लॉग ऑफ आर इज थीटा. v is nothing but theta. तो इस तरीके से आपने log के function को कैसे real और imaginary calculate करना है वो भी आपने यहाँ पे थोड़ा बहुत देख लिया, right? तो ये सब basic fundamental मैंने बताया, लेकिन आपका जो syllabus है वो यहाँ से start हो रहा है कि आपको सबसे पहले Cauchy-Riemann equation proof करना है, and फिर उसके basis पे आपको ये पता लगाना है कि function analytic कैसे proof होता है. तो हाउ टू प्रूफ Cauchy-Riemann इक्वेशन, पहली बात Cauchy-Riemann इक्वेशन होता क्या है वो मैं यहाँ पे लिख के देता हूँ. एंड देन तो यहाँ से देखा जाए तो आपका टॉपिक एक्चुअली ऑफिशियली स्टार्ट हो गया. तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे प्रूफ करते हैं Cauchy-Riemann इक्वेशन. आपके टॉपिक का पहला इंपॉर्टेंट कंसेप्ट दैट इज Cauchy Cauchy-Riemann इक्वेशन. इसमें दो अलग अलग वेराइटी है, एक कार्टेशियन फॉर्म में होता है और एक पोलर फॉर्म में होता है. तो मैं पहले कार्टेशियन का प्रूफ कर रहा हूँ और उसके बाद पोलर का भी प्रूफ करूँगा. सो दैट इज योर फर्स्ट 1.1 बोल सकते हैं इसको, बिकॉज हम लोग पहले कार्टेशियन के लिए प्रूफ कर रहे हैं. एंड फिर सो प्रूफ क्या करना है वो आपको मेमोराइज करना है, बिकॉज ये टॉपिक का ये की पॉइंट है. तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ टू प्रूफ दैट इज डो यू अपॉन डो एक्स इक्वल टू डो वी अपॉन डो वाई and dou u upon dou y equal to minus dou v upon dou x. तो ये है main important formula इस topic के में जो काफी use होने वाला है. इसको proof करेंगे बाद में use भी करेंगे. इसको memorize करने का तरीका है simple है, पहले u equal to v लिख दो, वापस u equal to v लिख दो. इसको अगर आप x में differentiate करते हो तो इसको y के respect में करो, और अगर इसको y के respect में कर रहे हो तो इसको x के respect में differentiate करो, and इधर एक minus sign भी आपको ध्यान में रखो.
तो ये मेमोराइज करने का तरीका मैंने बताया, बट बेसिकली इसको प्रूव भी करना इम्पोर्टेंट है। एंड ये इक्वेशन बहुत ही काम का है जो इस पूरे चैप्टर में यूज होते रहेगा। ये की पॉइंट है जो आपको 100% मेमोराइज करना है, इसमें कोई एक्सक्यूज नहीं। डू यू अपॉन डू एक्स मस्ट बी इक्वल टू दिस। इसको शॉर्टकट में हम लोग ऐसा नोटेशन की तरह लिख सकते हैं, बिकॉज आप सबको मालूम है कि डू यू अपॉन डू एक्स को शॉर्टकट में यू एक्स लिखते हैं एंड वी वाई लिखते हैं, और इसको लिखते हैं यू वाई दिस इज इक्वल टू माइनस बी एक्स। ऑलरेडी आपने सेमेस्टर वन में पार्शियल डिफरेंशिएशन करके यूनिट है, बहुत बड़ा टॉपिक था जो आपने सेमेस्टर वन में ऑलरेडी पढ़ा रहेगा, तो उसके बारे में ज़्यादा डिटेल बात नहीं करेंगे, न्यूमेरिकल आएगा तो डिस्कस करेंगे। चलो प्रूफ करते हैं। सो प्रूफ इम्पोर्टेंट है। ठीक, सो सबसे पहले हम लोग एफ ऑफ जेड इक्वल टू रियल पार्ट इमेजिनरी पार्ट जो मैंने स्टार्ट में लिखा, क्योंकि हमारा पूरा टॉपिक इसी के ऊपर डिपेंड है, जो भी करना है इसी के बारे में पता करना है। ये फंक्शनैलिटी है, हार्मोनिक है, जो भी है, ऑर्थोगोनल, वट एवर, सब इसी से रिलेटेड है। तो यहाँ पे मैंने ये फंक्शन ले लिया। अभी आपने जैसा कि बताया कि एक्स और वाई के टर्म में प्रूफ करना है, बिकॉज डो यू अपॉन डो एक्स, सो जेड के अंदर एक्स और वाई आना चाहिए। तो जेड के पास दो पॉसिबिलिटी है कि आप जेड को या तो एक्स प्लस आई वाई लिख सकते हो, या फिर जेड को आर ई रेस्ट टू आई थीटा लिख सकते हो, बट मुझे एक्स एंड वाई में इंटरेस्ट है, तो मैं यहाँ पे जेड की जगह पे एक्स प्लस आई वाई पुट करूंगा ऑफकोर्स, एंड दैट इज यू प्लस आई वी। तो ये मैंने जेड की जगह पे एक्स प्लस आई वाई पुट कर लिया। अब इसको आप डिफरेंशिएट करो, पार्शियली डिफरेंशिएट विथ रिस्पेक्ट टू एक्स के रिस्पेक्ट। तो बताओ एफ का डेरिवेटिव सबको मालूम है कि एफ डैश होता है, तो एफ डैश ऑफ एक्स प्लस आई, एंड फर्दर डेरिवेटिव ऑफ दिस अंदर वाला फंक्शन। जब इसको आप एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करोगे तो एक्स का वन, एंड आपको मालूम है कि पार्शियल डेरिवेटिव में जब हम लोग एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करते हैं तो दूसरा जो वाई टर्म है उसको जीरो लेंगे, उसको कॉन्स्टेंट लेंगे, और कॉन्स्टेंट का जो डेरिवेटिव होता है वो जीरो होता है। दिस इज इक्वल टू डो यू अपॉन डो एक्स एंड डो वी अपॉन डो वाई, बिकॉज यू के अंदर एक्स का भी टर्म है, यू इज द फंक्शन ऑफ एक्स एंड वाई, एंड वी इज ऑल्सो फंक्शन ऑफ एक्स एंड वाई, तो इसको आप कॉन्स्टेंट नहीं ले सकते बिकॉज यू के अंदर एक्स एंड वाई का टर्म है, यहाँ पे दिख नहीं रहा है लेकिन मैं अलग से आपको बता रहा हूँ, एंड वी इज ऑल्सो फंक्शन ऑफ एक्स एंड वाई, तो आप उसको एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करोगे तभी भी यू का डेरिवेटिव जीरो नहीं होगा एंड वी का भी जीरो नहीं होगा, उसको डो यू अपॉन डो एक्स एंड डू अपॉन डो वाई जस्ट इतना ही लिख के छोड़। सो होप सो कि आपको यहाँ तक पूरा फंडा समझ में आ रहा होगा। ये प्रूफ करने जा रहे हैं, तो इसका पहली लाइन समझा आपको, एक्स के रिस्पेक्ट में जो डेरिवेटिव किया इसमें कहीं कोई डाउट नहीं सर। नहीं। ओके, तो अभी फाइनली इसको हम लोग वाई के रिस्पेक्ट में भी डिफरेंशिएट कर लेते हैं। पहले इसको एक लाइन सिंप्लीफाई करके, या फिर ये वन को बस मुझे डिस्कार्ड करके लिखना है, तो यहाँ पे मैं एफ डैश ऑफ एक्स प्लस आई वाई दिस इज इक्वल टू शॉर्टकट यू एक्स प्लस आई वी वाई, शॉर्टकट यूज कर रहा हूँ, एंड दिस इज योर नंबर वन। नाउ अगेन पार्शियली डिफरेंशिएट विथ रिस्पेक्ट टू वाई, तो वाई के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे उसको ही, हाँ स्टार्ट वाले को इसको, तो एफ का डेरिवेटिव एफ डैश हो जाएगा, एक्स प्लस आई वाई होगा, एंड फर्दर डेरिवेटिव ऑफ दिस टर्म, तो एक्स इस बार एक्स कॉन्स्टेंट है तो जीरो हो गया, एंड वाई का डेरिवेटिव वन बट आई है तो आई का मल्टीप्लाई, और इधर हम लोग लिखेंगे डो यू अपॉन डो वाई, सॉरी यहाँ पे मैंने मिस्टेक किया है, एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो इधर एक्स ही लिखेंगे, वाई क्यों लिखेंगे उधर, एंड इधर वाई के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो दैट इज आई डो वी अपॉन डो वाई, मतलब वाई के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो दोनों जगह वाई आना चाहिए, इधर दोनों जगह एक्स आना चाहिए, तो मेरे साइड से मिस्टेक हो गया। एक लाइन सिंप्लीफाई करके लिख सकते हैं, आई इंटू एफ डैश ऑफ एक्स प्लस आई वाई दिस इज इक्वल टू, इन शॉर्ट दैट इज यू वाई प्लस आई इंटू वी वाई, दिस इज नंबर टू। एंड अभी वन एंड टू दोनों को कंपेयर करते हैं फ्रॉम वन एंड टू, तो वन और टू दोनों आपके सामने ही दिख रहे हैं। सो वन वाले इक्वेशन में आप देख रहे हो कि लेफ्ट साइड में एफ डैश ऑफ एक्स प्लस आई वाई लिखा है, और इधर भी एक्स प्लस आई वाई लिखा, तो मैं इसकी जगह पे ये वैल्यू यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर सकता हूँ कि नहीं, तो मैं ये करने जा रहा हूँ। तो आई इंटू ब्रैकेट में ये फर्स्ट इक्वेशन की मदद से मैं यहाँ पे यू एक्स प्लस आई वी एक्स लिख रहा हूँ, इसमें कहीं कोई डाउट है तो पूछो, ये जो अभी लिखा है ये समझा आप लोगों को, ये इक्वेशन वन एंड टू के हेल्प से मैंने अभी यहाँ पे जो लिखा आई इंटू, मैंने क्या किया यहाँ पे जो लिखा है ना ये एफ ऑफ एक्स एफ डैश वाला, उसकी जगह पे ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दिया। सो ये समझ में आ रहा है ये लाइन जो अभी मैंने लिखा है? यस सर। ओके, अभी आई को अंदर मल्टीप्लाई करो आप, तो आई आई इंटू दिस, तो ये हो जाएगा आई यू एक्स,
एंड आई इंटू आई दैट इज आई स्क्वायर, एंड यू नो कि आई स्क्वायर का वैल्यू माइनस होता है, तो माइनस बी एक्स। रियल पार्ट पहले लिखना रहता है, इमेजिनरी पार्ट बाद में, इसलिए मैंने थोड़ा इंटरचेंज करके लिखा, इधर यू आई प्लस आई वी वाई। फिर अगर टू कॉम्प्लेक्स नंबर अगर इक्वल है तो हम लोग उसमें रियल को रियल से और इमेजिनरी को इमेजिनरी से इक्वल कर देते, तो कंपेयर रियल पार्ट एंड इमेजिनरी पार्ट ऑन बोथ द साइड। तो रियल पार्ट लेफ्ट साइड में क्या है, दैट इज माइनस बी एक्स, एंड राइट साइड में है दैट इज यू वाई, एंड यू एक्स इक्वल टू वी वाई। सो फाइनली आपको ये इक्वेशन प्रूफ होके आ गया, जिसको ऐसा प्रॉपर ऑर्डर में लिख देता हूँ, जैसे यू एक्स को मैंने पहले लिखा, फिर वी वाई, और फिर यू वाई को मैं पहले लिख के यू वाई, हाँ दिस इज यू वाई इक्वल टू माइनस बी एक्स। सो फाइनली प्रूफ हो गया, सो यही मुझे प्रूफ करके दिखाना है। दिस इक्वेशन इज नथिंग बट कची रहमान इक्वेशन, जो आपको मेमोराइज करना है, इस टॉपिक के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यू एक्स इक्वल टू वी वाई, वापस से शॉर्टकट बताता हूँ, यू और वी दो बार लिखो, यू और वी, इधर एक्स लगाओ इधर वाई लगाओ, इधर वाई लगाओ तो इधर एक्स लगाओ, बट इधर माइनस याद रखो, ये याद करने का टेक्निक, बट प्रूफ मैंने करके दिया। सो होप सो कि आपको ये पूरा प्रूफ समझ में आया रहेगा, इसमें कहीं कोई डाउट है? नहीं सर। सो इसी के बेसिस पे जैसे कि मैंने आपको कार्टेशियन का प्रूफ करके दिया, सो 1.2 प्रूफ दैट, शॉर्टकट में इसको सी आर इक्वेशन भी बोलते हैं, वाची रहमान इक्वेशन। अभी मैंने प्रूफ किया कार्टेशियन में, अभी प्रूफ करने जा रहा हूँ पोलर। सो प्रूफ दैट सी आर इक्वेशन इन पोलर फॉर्म, मतलब आर ओ थीटा के टर्म में आना चाहिए। सो वंस अगेन लेट f of z equal to that is u plus iv. Now substitute z equal to r e raised to i theta. This is equal to u plus iv. Once again partially differentiate with respect to r. So we will get f ka derivative f dash r e raised to i theta. And further derivative of this andar wala term, to r ka derivative 1. Rest part constant hai, toh as it is because multiply mein hai. And that is u r plus vr. ये यू आर का मीनिंग आपको मालूम होना चाहिए कि दैट इज डो यू अपॉन डो आर, एंड यू वी आर मतलब डो वी अपॉन डो आर, ये सब आपने फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ा। सो ये मिल गया, दिस इज द इक्वेशन नंबर 1। नाउ अगेन पार्शियली डिफरेंशिएट विथ रिस्पेक्ट टू थीटा, सो एफ का डेरिवेटिव एफ डैश ऑफ आर ई रेस टू आई थीटा। फर्दर डेरिवेटिव ऑफ दिस अंदर वाला टर्म, तो आर इज कॉन्स्टेंट एज इट इज कॉपी किया, ई रेस टू आई का डेरिवेटिव ई रेस टू आई थीटा एंड इन टू आई, एंड दिस इज इक्वल टू यू थीटा प्लस आई वी थीटा। दिस इज योर सेकेंड पार्ट, एंड फर्स्ट एंड सेकेंड से आप कंपेयर करो, क्योंकि फर्स्ट एंड सेकेंड दोनों इक्वेशन के लेफ्ट साइड में कुछ चीज़ें कॉमन है, तो उसको आप कॉमन की जगह रिप्लेस कर दो। तो क्या क्या कॉमन है, उसकी जगह क्या रिप्लेस करेंगे वो देखो आप। तो फ्रॉम 1 एंड 2, तो फर्स्ट इक्वेशन एंड सेकेंड इक्वेशन के लेफ्ट साइड में, फर्स्ट इक्वेशन में जो लेफ्ट साइड में लिखा है वही सेम थिंग आपको सेकेंड इक्वेशन के लेफ्ट साइड में लिखा है, बट उसमें दो चीज मिसिंग है, r और i मिसिंग है, तो इसको छोड़ के बाकी पूरा मैच हो रहा है, तो आप उसकी जगह u r plus i v r लिख सकते हो, एंड दिस इज इक्वल टू u theta plus i v theta। सो इसको ये अभी ये लाइन समझा आपको कि इसमें कहीं कोई डाउट है? सर वापस बताओ ना एक बार। एक काम करते हैं, दूसरा तरीका यूज करते हैं, आप दोनों को डिवाइड कर दो, तो f डैश ऑफ r e रेस टू i थीटा इनटू e रेस टू i थीटा डिवाइड बाय, बोलो f डैश ऑफ r e रेस टू i थीटा इनटू r e रेस टू i थीटा इनटू i, दिस इज इक्वल टू u थीटा प्लस i v r डिवाइड बाय u थीटा प्लस i v थीटा। सॉरी यहाँ पे थीटा नहीं है, दिस इज आर माय मिस्टेक। ओके सो अभी लेफ्ट साइड में क्या क्या कट रहा है बताओ, वन अपॉन आर आई, बस इतना ही बचा ना, बोलो। हाँ सर, देखो ये पूरा कट गया, ई रेस टू आई थीटा, ई रेस टू आई थीटा कट गया, तो उतना ही बचा। इधर तो यू आर प्लस आई वी आर डिवाइड बाई यू थीटा प्लस आई बी थीटा, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे,
क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो यू थीटा प्लस आई वी थीटा दिस इज इक्वल टू आर आई यू आर प्लस आई वी आर। क्रॉस मल्टीप्लाई भी समझ गया, अंदर मल्टीप्लाई करेंगे सो दैट इज आर आई यू आर प्लस आर आई स्क्वायर वी आर एंड दिस इज यू थीटा प्लस आई वी थीटा। सो यू थीटा प्लस आई वी थीटा दिस इज इक्वल टू, ये आई स्क्वायर इज माइनस वन तो माइनस वी आर प्लस आई आर यू। नाउ कंपेयर रियल इमेजिनरी, तो दिस इज अ रियल पार्ट, बोथ साइड का रियल पार्ट है ये एंड दिस इज बोथ साइड का इमेजिनरी पार्ट है। सो आप यू थीटा को माइनस वी आर लिख सकते हो एंड वी थीटा को आर यू आर लिख सकते हो। सो ये फाइनल फॉर्मूला है, इसको मेमोराइज करने के लिए अलग तरीके से लिख देता हूँ मैं। जैसे पहले बताया था कि यू लिखो फिर वी लिखो फिर इधर आर लगाया फिर इधर थीटा लगाओ, उस तरह से दूसरे वाले में इधर यू लिखो इधर वी लिखो, इधर अगर आपने थीटा लगाया इधर आर लगाना पड़ेगा, इधर एक माइनस साइन भी आता है। और एक चीज कि यहाँ पे एक डिवाइड बाई वन बाई आर करना है और इधर एक मल्टीप्लाई बाई आर करना है, तो इस तरीके से आपको इसको मेमोराइज करना है। यही चीज मैंने ऊपर लिखा हूँ, ये जो इक्वेशन है इसको मैंने पहले पोजिशन पे लिखा है और ये जो इक्वेशन है इसमें आर मिस हो गया है जो हम लोग को लिखना चाहिए। यहाँ पे जब हम लोग आई स्क्वायर को माइनस लिख रहे थे तो ये आर यहाँ पे एक मिसिंग हो गया, तो यहाँ पे एक आर लिखना चाहिए। सो इस तरीके से ये प्रूफ हो गया। तो ये इक्वेशन भी आपको याद रखना है और इसी के बेसिस पे आगे की चीजें प्रूफ होंगी और बहुत सारी चीजें इन दोनों इक्वेशन के ऊपर डिपेंड करती है। सो नाउ सेकेंड इज सेकेंड कंसेप्ट ऑफ दिस क्वेश्चन टॉपिक इज द प्रूफ दैट लैपलास इक्वेशन। ठीक है, तो लैपलास इक्वेशन प्रूफ करने क्या है वो इक्वेशन लिख देता हूँ, यू डबल एक्स एंड यू डबल वाई मस्ट बी इक्वल टू सी। सो प्रूफ करते हैं, बहुत ही सिंपल सा प्रूफ है इसका। यू डबल एक्स मतलब डबल डेरिवेटिव। सो इसको प्रूफ करने के जैसे आपको कॉची रैमन इक्वेशन का हेल्प लेना पड़ेगा। सो लेट सी आर इक्वेशन कार्टिशियन वाला लेना है बिकॉज यहाँ एक्स एंड वाई का चल रहा है। तो कार्टिशियन में क्या था सी आर इक्वेशन, मैं वापस लिखता हूँ डायरेक्टली मेमोराइज करने वाले स्टाइल में, यू और वी एंड यू और वी इधर एक्स इधर वाई इधर वाई इधर एक्स और इधर माइनस। सो दिस आर द इक्वेशन, दिस इज योर इक्वेशन नंबर वन एंड दिस इज योर इक्वेशन नंबर वन। दोनों इक्वेशन मिला के बोथ इक्वेशन इज कॉल्ड एज द कॉची रैमन इक्वेशन। अभी आपको क्या करना है, फर्स्ट इक्वेशन को पार्शियली डिफरेंशिएट विथ रिस्पेक्ट टू एक्स टू इक्वेशन नंबर वन। सो इक्वेशन नंबर वन को जब पार्शियली डिफरेंशिएट करोगे तो ये यू ऑलरेडी एक्स एक बार डिफरेंशिएट हुआ है और एक बार हो जाएगा यू एक्स हो जाएगा और ये हो जाएगा वी वाई एक्स। फिर सेकेंड पार्शियली डिफरेंशिएट विथ रिस्पेक्ट टू y के रिस्पेक्ट में करते हैं, टू y टू इक्वेशन नंबर सेकेंड सेकेंड इक्वेशन को करना। तो सेकेंड इक्वेशन आपके सामने यहाँ लिखा हुआ है, इसको जरा आप y के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करोगे तो क्या मिलेगा, ऑलरेडी y के रिस्पेक्ट में हुआ है उसमें तो एक बार और y y हो जाएगा और इधर माइनस बी एक्स वाई हो जाएगा। ठीक है, तो अभी मुझे प्रूफ क्या करना है, प्रूफ करना था वो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे लिखा हुआ है, ये आपको प्रूफ करना दिस इक्वेशन प्रूफ कर। तो ये जो प्रूफ करना है इसका मैं लेफ्ट साइड लिखता हूँ और यू एक्स एक्स और यू वी वाई वाई का वैल्यू मैंने सब्स्टिट्यूट किया, या फिर एक और तरीका है इन दोनों को आप डायरेक्टली ऐड कर दो। तो जैसे आप ऐड करोगे यहीं पे आप ऐड कर देते हो अगर सपोज दैट, तो यू एक्स एक्स प्लस यू वाई वाई इक्वल टू वी वाई एक्स माइनस वी एक्स वाई। एंड आपने पार्शियल में पढ़ा रहेगा कि बोथ आर सेम, आई मीन यू एक्स वाई लिखो या वाई एक्स लिखो बोथ आर सेम, पहले एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करो और फिर वाई के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करो, आंसर सेम ही आता है। तो फाइनली ये कट के जीरो हो जाएगा बिकॉज बोथ आर सेम टर्म। तो इस तरीके से ये डायरेक्टली प्रूफ हो गया, यू डबल एक्स प्लस यू डबल वाई यानी कि यू डबल एक्स पार्शियल डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू एक्स एंड टू टाइम डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू वाई, दोनों का एडिशन मस्ट बी इक्वल टू जीरो। अगर जीरो आता है सो दिस इज कॉल्ड एज द लैपलास इक्वेशन। तो ये लैपलास इक्वेशन मैंने प्रूव करके दिया आपको कार्टेशियन फॉर्म में। एंड नेक्स्ट 2.2 प्रूव दैट लैपलास इक्वेशन इन पोलर फॉर्म। इन पोलर
पोलर में क्या इक्वेशन होता है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ साइड में, यू डबल आर प्लस वन अपॉन आर यू थीटा प्लस वन अपॉन आर स्क्वायर यू डबल थीटा एंड दिस इज इक्वल टू सी। सो इसको प्रूव करते हैं। तो जैसे मैंने आपको कार्टेशियन का प्रूफ किया तो कॉची रैमन इक्वेशन का हेल्प लिया, उस तरीके से यहाँ भी कॉची रैमन इक्वेशन का हेल्प लेना है, तो सी आर इक्वेशन। बट इस बार हम लोग को हेल्प कौन सा लेना है, तो कार्टेशियन पोलार वाला। तो पोलार में वापस यू लिखता हूँ, फिर वी लिखता हूँ, फिर यू इक्वल टू वी। मैंने बताया इधर आर लगाएंगे तो इधर थीटा होगा, इधर थीटा लगाया तो इधर आर होगा, इसमें माइनस होगा, बट इधर वन अपॉन आर लिखना रहता है और इधर आर लिखना रहता है। तो इस तरीके से मैंने मेमोराइज किया है, आप भी उसी टेक्निक से मेमोराइज करो, या फिर दूसरा टेक्निक रहेगा तो उसका भी यूज कर सकते हो, डजंट मैटर। सो दिस आर इक्वेशन इज कॉल्ड एज कॉची रैमन इक्वेशन इन पोलार फॉर्म, अब भी मैंने तुरंत थोड़ी देर पहले प्रूव किया। सो इसी इक्वेशन का यूज करके हम लोग को ये लाइन प्रूव करना, ये वाली चीज लैप्लास इक्वेशन प्रूव करना। तो जैसे मैंने प्रीवियस वाले में डिफरेंशिएट किया पार्शियली एक बार एक्स में एक बार वाई में, उसी तरह से इस पे एक बार वाई आर और थीटा में डिफरेंशिएट करेंगे। तो पार्शियली डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू आर टू इक्वेशन नंबर वन। सो क्या होगा, यू डबल आर हो जाएगा, दिस इज इक्वल टू, अब इसमें यू आर ये एक फंक्शन है और ये भी एक फंक्शन है, तो यू इंटू वी लगेगा। तो क्योंकि आर के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो वन बाई आर एज इट इज एंड वी का डेरिवेटिव वी आर थीटा प्लस वन बाई आर का डेरिवेटिव इज माइनस वन अपॉन आर स्क्वायर एंड वी थीटा एज इट इज। तो यू इंटू वी के रूल में आपको मालूम है कि यू एज इट इज वी का डेरिवेटिव प्लस वी यू वी एज इट इज यू का डेरिवेटिव। तो ये डेरिवेटिव से मैंने लिख दिया। उसके बाद अगेन पार्शली डिफरेंशिएट विथ रिस्पेक्ट टू थीटा टू इक्वेशन नंबर टू। तो उसको करेंगे तो थीटा में कर रहे हैं तो यू थीटा थीटा हो गया, थीटा में करेंगे तो ये जो आर का टर्म है ये कांस्टेंट है, वी कांस्टेंट नहीं है, वी तो रहेगा ही रहेगा। तो ये आर एज इट इज लिख दिया और वी का डेरिवेटिव ऑलरेडी आर में डिफरेंशिएट हुआ है और एक बार थीटा के रिस्पेक्ट में हो जाएगा। यहाँ पे जो आर लिखा है दैट इज जस्ट अ नोटेशन, ये कोई आर नहीं है, दैट इज द डो आर अपॉन डो वी अपॉन डो आर है, दैट इज शॉर्टकट है। ऐसा इसको बोलोगे सर ये आर कांस्टेंट है तो ये आर भी कांस्टेंट नहीं, ये आर है ही नहीं, ये वी आर का मतलब होता है, वी आर का मतलब होता है डो वी अपॉन डो आर, दैट इज अ ऑपरेशन नॉट अ वेरिएबल। सो आर के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट हुआ था एक बार और थीटा के रिस्पेक्ट में। सो यहाँ पे डायरेक्टली ऐड करने से शायद नहीं मिलेगा, तो हम लोग क्या करेंगे, जो प्रूफ करना है उसका लेफ्ट हैंड साइड लिखते हैं। तो जो प्रूफ करना है उसमें ऑलरेडी लिखा है यू आर आर प्लस वन अपॉन आर यू आर प्लस वन अपॉन आर स्क्वायर यू थीटा थीटा। अब इसमें यू आर आर का वैल्यू आपने यहाँ पे देखो निकाल के रखा है, ये आपने यहाँ इसके हेल्प से यू आर आर का वैल्यू निकाला, तो वैल्यू यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करते हैं। सो सब्स्टिट्यूट करके देखते हैं फिर कट पिट के लास्ट में फाइनल आंसर एक आ जाएगा। तो यू आर का वैल्यू मैं यहाँ सब्स्टिट्यूट कर रहा हूँ, दैट इज वन अपॉन आर वी आर थीटा एंड माइनस वी थीटा अपॉन आर स्क्वायर, दिस इज द वैल्यू ऑफ यू आर आर प्लस वन अपॉन आर। यू आर का वैल्यू आप कॉची रैमन इक्वेशन के हेल्प से यहाँ पे लिख सकते हो, देख लो एक बार यू आर का वैल्यू, देखो इक्वेशन नंबर वन, ठीक है यहाँ पे एक मिस्टेक हुआ है, दैट इज यू आर। सो यू आर का वैल्यू यहाँ पे आप लिख देंगे, दैट इज क्या था वन सेकेंड एक बार देख लेता हूँ, दैट इज वन बाई आर वी थीटा। तो मैंने वन बाई आर वी थीटा लिख दिया एंड वन अपॉन आर स्क्वायर यू थीटा, थीटा का वैल्यू मैंने यहाँ पे निकाल के रखा है, आप देख रहे हो यहाँ पे सामने, दैट इज माइनस आर वी आर थीटा। सो पूरा का पूरा एक्सप्रेशन वी के टर्म में आ गया एंड काफी कुछ कैंसिल होंगे, तो देखते हैं क्या कैंसिल होता है। यहाँ पे वन बाई आर वी आर थीटा माइनस वी थीटा अपॉन आर स्क्वायर प्लस वी थीटा अपॉन आर स्क्वायर, मैं यहाँ तक पहुँच गया एंड माइनस आर से आर कैंसिल हो गए वी आर थीटा डिवाइड बाई आर। फिर ये फर्स्ट टर्म एंड लास्ट टर्म, फर्स्ट टर्म यानी कि दिस वन एंड दिस वन बोथ आर सेम कैंसल टू इच अदर एंड उसी तरीके से ये वाला जो मिडिल टर्म है ये भी कैंसल होगा, इससे कैंसल होगा और इस तरीके से फाइनली आपका आंसर जीरो आ जाएगा और वही हमें प्रूफ करना। तो फाइनली आपने यहाँ पे प्रूफ कर दिया यू आर आर प्लस वन अपॉन आर यू आर प्लस वन अपॉन आर स्क्वायर यू थीटा थीटा मस्ट बी इक्वल टू जीरो। सो दिस इज योर लैपलास इक्वेशन। सो इस टॉपिक का जो मेन कंसेप्ट थे एंड जो थ्योरम्स थे वो मैंने बता दिया, अभी इसके बाद हम लोग कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, बट पहले आप इसको प्रॉपर तरीके से नोट डाउन कर लो एंड देन वी विल स्टार्ट द न्यूमेरिकल।
So suppose that you want to prove f of z is number one, if f of z is analytic, the analytic hai, then f of z must satisfy CR equation. CR equation agar wo satisfy karta hai to analytic hai. And if u or v satisfy to Laplace equation, then it is उसको हार्मोनिक बोलते हैं. अच्छा, एनालिटिक को और भी अलग अलग नाम से जानते हैं. दिस इज कॉल्ड ऑल्सो कॉल्ड एज द रेगुलर फंक्शन. दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज होलोमॉर्फिक. एग्जाम में हो सकता है कि एनालिटिक की जगह रेगुलर लिख के आ जाए. तो ये है टेक्निक टू प्रूफ गिवन फंक्शन इज एनालिटिक और नॉट. एंड दिस इज यू और वी हार्मोनिक है तो उसके लिए लैपलास इक्वेशन सेटिस्फाई होना चाहिए. अब इससे रिलेटेड हम लोग न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं. सो दीज आर द न्यूमेरिकल रिलेटेड टू एनालिटिक एज वेल एज हार्मोनिक. सो इन फर्स्ट क्वेश्चन, already given in this question f of z is the analytic. So aapko analytic diya hai, that means what? If any function is analytic, so that mean must be satisfy the Cauchy equation. This is your question number one. If f of z is analytic, then must be satisfy the Cauchy-Riemann equation. Here question given in terms of x and y, so then you have to use CR equation in Cartesian. So tell me the CR equation of equation in Cartesian form. Before that, first of all, tell me what is the real part of this function. What is the real part of this function? So since f of z can be written as u plus iv, so what is the value of u? Yes, is question u ka value hai, that is ax cube plus bxy square plus 3x square plus cy square plus x. Yes, any doubt? No sir, मैं वही बोल रहा था. Okay, okay, very good. Now imaginary part v equal to dx square minus 2y cube plus exy plus y. Right? So now find the value of a, b, c, d. So since given function is analytic, that means this function must be satisfy the Cauchy-Riemann equation. And what is Cauchy-Riemann equation? Let CR x is equal to v1. So first equation is, first of all, first equation use karenge, that is ux equal to vy. Now here, this is first equation. Now let's use second equation later on. First of all, use this equation. That means since function is analytic, that means ux must be equal to vy. पहले से ही है, है तो आप इसको differentiate करके equal करो. तो इसको u को x के respect में differentiate करो, तो कि ux का value मिल जाएगा. बोलो. यहाँ पे मैं ux का value लिखने वाला हूँ, और यहाँ पे मैं vy का value लिखने वाला हूँ. तो पहले u को x के respect में differentiate करो throughout. When you differentiate, partially differentiate with respect to x, then y behave as a constant. So first derivative is 3ax square. Is it clear? Second mein x ka term hai, so x ka derivative one, rest part as it is. Third mein x ka term hai, that is 6x. And cy square, that is completely constant, that's why 0. And last one is x, or x ka derivative is 1. So this is the derivative of u with respect to x. Now tell me the derivative of y, v with respect to y. So y ke respect mein differentiate karenge. So that is minus 6y square, right? Just a second. Minus 6y square
एंड डेरिवेटिव ऑफ वाई दिस इसके रिस्पेक्ट में, वाई के रिस्पेक्ट में दैट इज ई एक्स एंड प्लस वन. बट वन टर्म इज मिसिंग इन दिस क्वेश्चन, सम एरर इज देयर, आई नो कि क्या एरर है. यहाँ पे बेसिकली एक वाई का टर्म मिस हो गया है, क्वेश्चन के अंदर ही प्रिंटिंग मिस्टेक है. तो इसको भी वाई के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे, सो दैट इज डी एक्स स्क्वायर. सो अब दोनों साइड में आप कंपेयर करो, या आई मीन कंपेयर द कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, वाई स्क्वायर, एक्स एंड वन. तो आप देख रहे हो कि इधर एक्स स्क्वायर के बाजू में क्या लिखा है, व्हाट इज द कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर इन लेफ्ट साइड, दैट इज 3a. अंडरस्टूड? तो 3a इक्वल टू d, बिकॉज हियर 3a एंड हियर d, एंड कोएफिशिएंट ऑफ बोथ आर कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर. देन व्हाट इज द कोएफिशिएंट ऑफ वाई स्क्वायर हियर, दैट इज b, एंड दिस इज -6. तो b का वैल्यू तो मिल गया. हियर कोएफिशिएंट ऑफ x इज 6 एंड हियर e, तो e का वैल्यू मिल गया, n1 इक्वल टू 1. तो फिलहाल यहाँ बी और ई का वैल्यू मिल चुका है, एंड यू हैव टू फाइंड ए और डी. सेकेंड इक्वेशन यूज करेंगे, दिस इज योर फर्स्ट इक्वेशन. नाउ व्हाट इज द सेकेंड इक्वेशन, लेट सेकेंड क्वाची इक्वेशन इज व्हाट, सेकेंड सीआर इक्वेशन, टेल मी. यू वाई इज इक्वल टू माइनस वी एक्स. यस, यू वाई इक्वल टू माइनस वी एक्स. तो यू हैव टू फाइंड फर्स्ट ऑफ ऑल यू वाई एंड इक्वल टू वी एक्स. सो हियर फंक्शन इज गिवन, दिस इज द यू वाला फंक्शन, इसको वाई के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करके बोलो तो क्या क्या आएगा वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव, अभी बोल लो बिकॉज नीचे लिखेंगे तो ये चला जाएगा. सो व्हाट इज द डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू वाई, फर्स्ट टर्म जीरो हो जाएगा, सेकेंड में लिखेंगे, यस टेल मी, दैट इज स्टूडेंट, यस टेल मी फास्ट, व्हाट इज द डेरिवेटिव ऑफ दिस. Yes, any student can able to tell me what is the derivative of u with respect to y? 2bxy. 2bxy. Plus 2cy. Plus 2cy. 2bxy plus 2cy. Tell me the derivative of v with respect to x. With respect to x. V ko x ke respect mein derivative. Yes, any student can able to tell me? 2dxy plus ey. Yes, 2dy plus ey. Now compare the coefficient of xy. What is the coefficient of xy here? 2b, and that is minus 2d. And what is the coefficient of y? That is 2c equal to e. Already e ka value mila hai. That is what? What is the value of e? You can see that is 6. So 6 by 2. That is the value of c, and b 2 se 2 kat gaya, so d is nothing but minus b, and b already idhar mila hai, that is minus 6. So idhar minus 6 put karenge, so that's why this is the plus minus 6, then answer will be plus 6. And since 2a equal to d already likha hai yahan pe, dekho 3a equal to d, so 3a equal to d, therefore d is already 6 hai, then what is the value of a? That is 2. So once again write the all the values, a equal to 2, b equal to minus 6, c is nothing but 3, d is nothing but 6, aapke samne dikh raha hai, and e is nothing but 6. So these are the final answer of a, b, c, d, e. Sir, d ka value to minus 6 aayega. Sorry? Yeah? Sir, 2c equals to minus 6 aayega na? 2 is equal to minus e आएगा, बिल्कुल आएगा. हाँ सर, वो बाहर माइनस, बिल्कुल आएगा. ओके, सो दिस इज योर फर्स्ट एग्जांपल, द नाइस एग्जांपल. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, चेक वेदर गिवन फंक्शन इज एनालिटिक और नॉट. तो इसमें सिर्फ एनालिटिक प्रूफ करना है, दिया नहीं है. सो दैट मींस आपको u और v का वैल्यू कैलकुलेट करके यू हैव टू सिंपल डिफरेंशिएट एंड चेक this satisfy to Cauchy-Riemann equation or not. So how to find u and v first of all? So for this you have to put z equal to either x plus iy or r e raised to I theta as per your choice, because this is a simple function, no complication is there. So as per your choice, you can substitute
either z equal to x plus I y or z equal to r e raised to i. ओके तो चलो अभी z equal to x plus i y पुट करके देखते हैं, दोनों से सॉल्व हो जाएगा एज पर योर चॉइस. तो नाउ w दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज f ऑफ z दैट इज x plus i y एंड टू मॉड ऑफ x plus i y. Mod is nothing but mod of z is nothing but r. This is equal to root of x square plus y square. So according to this, that is the root of x square plus y square, and here x plus i y. So now x root of x square plus y square and plus i y root of x square plus y square. So you can clearly see that the u is nothing but x root of x square plus y square, and v is nothing but y root of x square plus y square. अब u into v अगर apply नहीं करना चाहते हैं तो ये x को root के अंदर भेज दो, तो root के अंदर जाके x square बन जाएगा. Already अंदर x square है, so x raised to 4 plus x square y square, and here v is nothing but x square y square plus y raised to 4. Now differentiate with respect to x. So something raised to n, and root something का derivative already you know, that is 2 root something, that is x raised to 4 plus x square y square, and further derivative of this term जो root के अंदर है with respect to x, so that is 4x cube plus 2x y square. And what is the value of vy? So same, that is 2 root of x square plus y square plus y raised to 4 into either. And with respect to y कर रहे हैं, so that is x square into 2y plus 4y cube. तो आप clearly देख रहे हो कि ux और वी वाई मैच नहीं हो रहा है, तो जब पहला इक्वेशन ही फेल हो गया तो दूसरा चेक करने की जरूरत क्या है. Therefore, f of z is not an analytic function. तो होप सो कि आपको ये भी समझा रहेगा, क्लियर है? एनी डाउट स्टूडेंट्स, एनी डाउट? नो सर. Okay, so let's see another example based on this. So this is your new question. In this question, r and theta is given. So then you have to use Cauchy-Riemann equation in polar form. So first of all, tell me what is the value of real part. So u equal to r square cos 2 theta, and what is the value of v? That is p r square sin p theta. Yeah, I missing tha jo maine likh diya. Now Cauchy-Riemann equation, you use Cauchy-Riemann equation in polar form. So tell me CR equation, first CR equation in polar form. Yes, pehla wala bolo. U equal to V with respect to R, this is theta, that is 1 by R. Is it correct? This is the first CR equation in polar form, right? Now, what is the derivative of this term with respect to R? So, that is 2R cos 2 theta. This is the value of U R. Now, tell me the derivative of V with respect to theta. So, here P and R square both are constant, and derivative of sine theta is cos P theta into P. Now compare both sides. So 2r cos 2 theta equal to, here r and r cancel. You can write p square r. That is some small mistake is there. This is not a p basically. So ye p nahi hai. So ye bhi p nahi hai. So only p into r into cos of p theta. So अब इधर r का coefficient 2 है, इधर r का coefficient p है, इसका मतलब p equal to. इधर theta का coefficient 2 है, इधर theta का coefficient p है, तो वहाँ से भी p equal to 2. So finally answer is p equal to. Understood? ये question समझा आप लोगों? Students. So show that u and v both are harmonic. So for harmonic, you must be satisfied Laplace equation, right?
तो u को पहले हम लोग x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे. नाउ सॉल्यूशन स्टार्ट. तो लेट u इक्वल टू x स्क्वायर माइनस y स्क्वायर. अब इसको हार्मोनिक प्रूफ करना है तो पहले x के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव बताओ 2x. डबल डेरिवेटिव बोलो 2. अभी u को ही y के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करो सो माइनस 2y. फर्दर डेरिवेटिव यानी सेकेंड डेरिवेटिव दैट इज माइनस 2. फिर दोनों को जब आप ऐड करके देखोगे यू एक्स प्लस यू आई तो प्लस माइनस 2 बोथ आर कैंसल. Then answer will be 0. Therefore, u must be satisfied. Therefore, u is satisfied to Laplace equation. Therefore, u is harmonic. Understood? Any doubt? U ke case mein koi doubt hai? U harmonic hai, ye pata chal gaya na? अभी ये v के बारे में पता करते हैं कि v हार्मोनिक है या नहीं है. राइट तो पहले v को डिफरेंशिएट करेंगे एज यूजुअल x एंड y के रिस्पेक्ट में. जैसे हमने u को डिफरेंशिएट किया वैसे हम लोग v को भी डिफरेंशिएट करेंगे x एंड y के रिस्पेक्ट में. तो u का v का एक्सप्रेशन यहाँ पे लिखा है माइनस वाई अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर. थोड़ा सा लेंदी फंक्शन है बट कोई बात नहीं डिफरेंशिएट कर लेंगे. तो इसको डिफरेंशिएट करते हैं v को मैं लिख देता हूं माइनस वाई अपॉन एक्स स्क्वायर अब प्लस वाई स्क्वायर. नाउ चेक v इज हार्मोनिक और नॉट. फर्स्ट u चेक कर लिया हार्मोनिक है v के बारे में सो माइनस वाई अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर. अब इसको आप x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करो. x के रिस्पेक्ट में तो y कॉन्स्टेंट बाहर लिख सकते हैं एंड 1 अपॉन समथिंग का डेरिवेटिव मैंने ऑलरेडी आपको बहुत बार बताया है. 1 अपॉन समथिंग का डेरिवेटिव माइनस वन अपॉन समथिंग स्क्वायर एंड फर्दर डेरिवेटिव ऑफ समथिंग विथ रिस्पेक्ट टू एक्स कर रहे हैं तो 2x आएगा. तो फाइनली सिंप्लीफाई होके ये बन गया 2xy अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर द होल स्क्वायर. तो ये पहला डेरिवेटिव कैलकुलेट. अगेन डिफरेंशिएट डबल डेरिवेटिव यानी ये जो रिजल्ट आया है इसको वापस से डिफरेंशिएट करो x के रिस्पेक्ट. तो डिनोमिनेटर एज इट इज यू बाई वी लगाना पड़ेगा. तो एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर होल स्क्वायर एज इट इज and derivative of 2xy that is only 2y minus numerator as it is derivative of denominator that is 2 into x square plus y square whole power 2 minus 1 into further derivative of bracket that is 2x plus 0 because the x square ka derivative 2x and y ka 0 and then whole divided by x square plus y square complete bracket 4. आप देखोगे न्यूमरेटर में बहुत कुछ कॉमन निकल रहा है. एक तो आपका एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर एक सिंगल पावर कॉमन निकल रहा है टू वाई भी कॉमन निकल रहा है. तो बचा क्या ब्रैकेट में यहाँ तो सिर्फ एक एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर ही बच जाएगा क्योंकि 2y कॉमन निकल गया. इधर ये टर्म कंप्लीट बाहर निकल गया 2y भी निकल गया तो एक 2 बचेगा इधर पे 2 इधर 2 इधर 2 तीन बार 2 है तो एक 2 निकल गया तो दो 2 बच गया यानी कि 4. तो 4 एक्स स्क्वायर बच गया. बोलो ये बराबर है. होप सो आपको ये क्लियर समझा रहेगा. एंड होल रेस्ट टू 4 फिर ये क्यूब और बन जाएगा ये कट के. तो फाइनली डबल डेरिवेटिव ऑफ v इज नथिंग बट 2y इनटू ब्रैकेट में y स्क्वायर माइनस 3x स्क्वायर एंड देन होल डिवाइड बाय x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर रेस टू 3. ये डेरिवेटिव समझा आप लोगों को डबल डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू x. स्टूडेंट्स सर सर वो 4x स्क्वायर का है. यहाँ पे टू एक टू दो टू एंड थ्री टू है ना. इधर यहां से लेके यहां तक के बीच में देखो टोटल 3 2 है इधर. तो 2 into 2 into 2 8 हो गया. उसमें से एक टू बाहर निकल गया तो 4 बच गया. अंडरस्टूड? कभी भी डाउट है सर बट वो एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर रेस टू 1 है ना तो उधर 1 आना चाहिए ना सर ब्रैकेट में 1 माइनस 4 एक्स स्क्वायर. 1 माइनस कहां से. अरे इधर डबल डेरिवेटिव है ना. इधर डबल पावर है ना. इधर डबल पावर है. हियर डबल पावर इज गिवन. तो डबल पावर में सिंगल पावर निकाला तो एक तो बचेगा ना ये. यस यस सर वो. यस यस वेरी गुड. सो नाउ v को अब y के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करते हैं. वापस मैं इधर v को नोट डाउन कर लेता हूं. दैट इज माइनस y अपॉन x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर. नाउ डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू y. सो अप्लाई u बाय v रूल. माइनस को बाहर ही ले लो. So x square plus y square derivative of y is 1. Now y as it is derivative of denominator that is 2y
होल डिवाइड बाय एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर कंप्लीट स्क्वायर। सिंप्लीफाई करके लिखेंगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर माइनस टू वाई स्क्वायर डिवाइड बाई एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर द होल स्क्वायर। तो फाइनली यू कैन सी दैट दैट इज आंसर इज एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर डिवाइड बाई एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर कंप्लीट होल स्क्वायर। And last derivative, I mean one second derivative of this term with respect to y. So double y हो गया, minus को अभी भी बाहर रखो. So denominator यानी x square plus y square as it is into derivative of that is 2y minus के साथ, because हम लोग y के respect में कर रहे हैं, इतना याद रखो. That is x square minus y square numerator as it is लिख दिया मैंने. And derivative of denominator करने जा रहा हूँ, तो 2 into x square plus y square raised to 2 minus 1 that is 1 हो जाएगा into 2y. Complete divide by x square plus y square the whole raised to 4. वापस same scenario create होगा. इधर भी x square plus y square into 2y common निकल जाएगा. तो अंदर क्या क्या बचेगा, यहाँ पे minus बच जाएगा एक. आप चाहिए तो minus को भी common ले सकते हो, तो यहाँ plus हो जाएगा. तो फिर अंदर सब के सब plus होंगे, पहला term भी plus दूसरा भी plus. तो यहाँ पे 2y common लिया है, इसमें से एक common लिया है, तो एक बच गया x square plus y square complete. एक टर्म बच गया, बीच में प्लस साइन हो जाएगा बिकॉज आपने माइनस कॉमन लिया है. टू वाई निकल गया कंप्लीटली, तो एक टू बचा यहाँ पे, और ये भी निकल गया, तो टू को इससे मल्टीप्लाई करके लिखेंगे, प्लस हो गया है, तो टू एक्स स्क्वायर माइनस टू वाई स्क्वायर एंड देन होल डिवाइड बाई एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर होल रेस टू फोर. ये फोर से ये कट के थ्री बन जाएगा. लास्ट में आप देखोगे तो क्या बचेगा, एक्स स्क्वायर थ्री एक्स स्क्वायर हो गया, राइट. थ्री एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर एंड होल डिवाइड बाई एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर. आपको प्रूफ करना है हार्मोनिक. सो हार्मोनिक के लिए यू वी एक्स एक्स प्लस वी वाई वाई मस्ट बी इक्वल टू जीरो. सो वी एक्स एक्स का वैल्यू हम लोग यहाँ पे कैलकुलेट किया है, टू वाई दैट इज वाई स्क्वायर माइनस थ्री एक्स स्क्वायर डिवाइड बाई एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर द होल क्यूब एंड प्लस वी वाई वाई आपके सामने ही कैलकुलेट यहाँ पे दिख रहा है, तो इसको आप सब्स्टिट्यूट कर लेंगे, दैट इज 2y इन ब्रैकेट में 3x स्क्वायर माइनस y स्क्वायर कंप्लीट डिवाइड बाय x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर होल रेज टू 3. फाइनली आप देखेंगे कि तो पूरा कट जा रहा है, न्यूमरेटर का पूरा टर्म सेम टू सेम कट गया, तो फाइनली जीरो. देयरफॉर v इज हार्मोनिक. तो काफी इंटरेस्टिंग सम था, एनी डाउट. फिर आपको चेक करना है, चेक आल्सो चेक f ऑफ z इज एनालिटिक और नॉट. So, उसके लिए यू एक्स मस्ट बी इक्वल टू वी वाई. तो यू एक्स का वैल्यू हमने 2x निकाला है, चेक करते हैं, स्टार्ट में जाके जरा चेक कर लेते हैं. यू एक्स का वैल्यू यहाँ पे हमने कैलकुलेट किया था, दैट इज 2x आया था. देखो 2x आया यू एक्स का वैल्यू. अब मुझे वी वाई का वैल्यू ढूंढ के देखना है कहाँ है, तो वी एक्स निकाला है यहाँ पे, ये है वी वाई का वैल्यू. तो वी वाई का वैल्यू इतना बड़ा सा है, तो ये वैल्यू और 2x दोनों मैच होने का कोई चांस है क्या, नहीं ना. तो आप देख सकते हो कि vy का जो वैल्यू यहाँ पे निकाला, ये आपको दिख रहा है vy का वैल्यू, ये vy का वैल्यू दिख रहा है. यस स्टूडेंट, ये दिख रहा है क्या vy? यस और नो स्टूडेंट्स? हाँ सर. यस सर. यस, तो vy का वैल्यू और ux का वैल्यू आपने देखा 2x है, दोनों इक्वल है क्या, नहीं ना. तो पहला इक्वेशन नॉट सेटिस्फाई है, हालांकि कॉची रायमन इक्वेशन दोनों सेटिस्फाई होने चाहिए, फर्स्ट और सेकंड बोथ, बट पहला ही फेल हो गया तो सेकंड सेटिस्फाई होके भी हो, कोई फायदा नहीं. फाइनली हम लोग लिख देंगे कि f ऑफ z इज नॉट एनालिटिक, राइट. तो इस क्वेश्चन में यही चीज प्रूफ करने को दिया था कि प्रूफ दैट u एंड v बोथ आर हार्मोनिक बट f ऑफ z इज नॉट एनालिटिक. आप देख रहे हो तो एनालिटिक नहीं है बट ये हार्मोनिक है. तो ये भी काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था. तो मैंने हार्मोनिक से रिलेटेड एक सम एंड एनालिटिक्स से रिलेटेड स्टिल फोर सम सॉल्व कर दिया. बाकी का हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में जब मिलेंगे तो सॉल्व करेंगे. ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में. आज के लिए बस इतना ही. वेरी वेरी थैंक यू.